हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मैं डॉक्टर राहुल, वेटनरी फिजिशियन, सर्जन एंड पेट कंसल्टेंट और डॉक्टर राहुल पेट केयर रिसर्च में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज जो हम डिस्कशन करने वाले हैं ये होती है डॉग्स में कफिंग जो होती है, काफ़ी ऊफिंग कफ होता है और खांसी बहुत ज़्यादा और तेज़ी से होती है। तो इसके बारे में हम घर में किस तरह ट्रीटमेंट करवाना है इसके बारे में बता रहेंगे, तो बने रहे हमारे साथ लास्ट तक। सो फ्रेंड, डॉग्स में जब भी कफ बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसके सिम्टम कौन से होते हैं, तो जनरली ट्रकिया और ब्रोंकाइटिस इसमें अफेक्ट होने की वजह से डॉग में ये जो बीमारी है ये लग जाती है। इसका जो सिम्टम जो होता है बेसिकली इसमें ड्राई कफ बहुत ज़्यादा होता है और कफ जो काफ़ी हैकिंग कफ होता है। कफ करते टाइम डॉग में सलाइवेशन बहुत ज़्यादा होता है, फ्लोट बहुत ज़्यादा होता है। बहुत बार डॉग की कफिंग जो होती है ये इस तरह से होती है कि जैसे गले में कुछ अटका हुआ है और वो निकालने की कोशिश करता है। तो इस तरह से ये स्पेशली जो कैनल कफ जो होता है उसमें इस तरह से होती है। तो हमें सबसे पहले देखना है तो इसमें कॉजेटिव एजेंट कौन से होते हैं। तो इसमें कॉजेटिव एजेंट जो होते हैं ये होता है बॉर्डिटेला, और उसके बाद बहुत बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी डॉग में कफिंग चालू हो जाती है, या फिर वायरल इन्फेक्शन भी कुछ है जिसमें डॉग को कफिंग होती है। जनरली इसे अवॉइड करने के लिए कैनल कफ इसकी वैक्सीन आती है। अगर आपके एरिया में बार बार अगर आपके पास कैनल है या फिर डॉग को बार बार कफ हो रहा है और कैनल कफ हो रहा है, अगर पपीज़ में ऐसे कुछ इश्यूज आ रही है तो वहाँ पर कैनल कफ की स्पेशल वैक्सीन आती है, तो वैक्सीन आपको यहाँ पर यूज़ करवानी है। तो इसका सिम्टम कौन से होते हैं, तो इसमें सिम्टम जो होती है डॉग को कफ जो रहेगा काफ़ी ड्राई होता है। उसके बाद कफिंग करते टाइम डॉग जो है मुंह से सलाइवेशन निकलता है इसमें और फोम निकलता है और डॉग कुछ तो भी गले से निकालने की कोशिश कर रहा है। इस तरह से कफ होता है। जनरली रात के टाइम पे ये कफिंग काफ़ी बढ़ जाती है, डॉग सो नहीं पाते। और अगर डॉग का जो ट्रकिया है या गले के पार्ट को आप जस्ट टच करोगे तो काफ़ी सेंसिटिव होता है और डॉग को कफिंग हो जाती है। तो अगर ये सिम्टम जो है काफ़ी सीवियर हो जाती है, जिसमें डॉग काफ़ी डल हो जाता है, उसके बाद खाना कुछ भी नहीं खाता है, पानी भी कुछ भी नहीं पीता है, उसके बाद डॉग को ब्रीदिंग जो होती है काफ़ी लेबर्ड ब्रीदिंग होती है, डॉग को बहुत हेवी ब्रीदिंग होती है, सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती है। इस तरह से अगर सिम्टम्स अगर आपको डेवलप हो जाते हैं तो इमीडिएटली डायग्नोसिस के लिए आपको नियरेस्ट वेट के पास ले जाना बहुत ही ज़रूरी होता है। सो डॉक्टर आपके यहाँ पर डिफरेंट ब्लड टेस्ट करते हैं, उसमें आपको पता चल जाता है कि डॉग को इन्फेक्शन कौन सा है और क्या करवाना चाहिए। तो जनरली इन्फेक्शन हमें आता कहाँ है, तो फ्रेंड्स ये इन्फेक्शन जो है डॉग को कांटेक्ट में अगर आते हैं, स्ट्रे डॉग के कांटेक्ट में अगर आपका डॉग आ जाता है या फिर जब पार्क में हम डॉग को ले जाते हैं उस टाइम पे आता है। बहुत बार हम डॉग को शेल्टर में छोड़ देते हैं किसी वजह से, तो वहाँ पर भी हमारे डॉग को इन्फेक्शन लग सकता है। बहुत बार डॉग हॉस्टल में भी हम डॉग को वहाँ पर कुछ दिन के छोड़ देते हैं, तो बाकी डॉग के कांटेक्ट में आने की वजह से ये डिसीज़ वहाँ पर डॉग के लगता है। तो जनरली देखिए घर में अगर आप इसका ट्रीटमेंट करवाना चाहते हो, ये माइल्ड फॉर्म अगर है, थोड़ा सा स्टार्टिंग में लगता है, तो इसमें क्या कीजिए, आपको 2 टेबलस्पून हनी लेनी है, उसमें 2-3 तुलसी के लीव्स जो होते हैं फ्रेश वाले, उसका ट्राइच्यूड करके उसका स्क्वैश डालिए और थोड़ा सा जिंजर जो होता है, जिंजर का स्क्वैश निकाल के हाफ टेबल स्पून जिंजर का स्क्वैश निकालिए। तो ये जो चीज़ है आपको हल्के गुनगुने पानी में लेकर आपको दिन में 3 से 4 बार डॉग को देनी है, ठीक है। तो इस तरह से आप करने के बाद 2 to 3 डेज में आपके डॉग का जो कफ है कम हो जाएगा। इसके बाद अगर इसकी सीवियरिटी बहुत ज़्यादा है, डॉग को अगर निमोनिया डेवलप हो चुका है, डॉग को ब्रीदिंग बहुत ज़्यादा है, उसके बाद फीवर बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे टाइम में आपको क्या करवाना है, नियरेस्ट वेट के पास लेके जाने, उसको हॉस्पिटलाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसमें एंटीबायोटिक चलती है। उसके बाद अगर डॉग को सीवियरिटी बहुत ज़्यादा है तो यहाँ पर ऑक्सीजन लगाने की भी यहाँ पर ज़रूरत पड़ सकती है। तो आपके पास अगर होम रेमेडी अगर नहीं है, आपके पास टाइम नहीं है, तो इसमें 2 चीज़ें आती है, ठीक है। छोटे बच्चे जो है या फिर ओल्ड एज का डॉग है, ठीक है, तो उसमें आप हनी टच करके लिक्विड आता है डाबर का, तो इस तरह से आप ये लिक्विड यूज़ कर सकते हो। छोटे डॉग में 1 टेबलस्पून दीजिए और बड़े डॉग में 2 टेबलस्पून दीजिए। तो दिन में आपको ये 3 to 4 टाइम से करवाना है। उसके बाद एक एस्कोरिल डी करके सायरप आता है ह्यूमन्स का, ठीक है, एलोपैथिक। तो ये जो सायरप है एस्कोरिल डी लिए ड्राई कफ के लिए स्पेशली ह्यूमन्स में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है, तो इसी भी आपको यूज़ करवाना है। छोटे पपीज़ में आपको एक 1 टेबलस्पून कीजिए और बड़े जो डॉग्स है उसमें आपको 2 टेबल यूज़ करना है। नाउ अब हमें ये देखना है कि सबसे ज़्यादा ससेप्टेबल इसमें डेथ होने के चांसेस किस में रहते हैं। अगर कैनल कफ लग जाते हैं तो छोटे पपीज़ जो रहते हैं उनमें चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ओल्ड एज अगर डॉग है उनमें भी इसमें चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। प्रेग्नेंट अगर फीमेल है तो उसमें कैनल कफ लग जाते हैं तो कॉम्प्लिकेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती है। और जो डॉग एलर्जिक इन्फेक्शन को ऑलरेडी प्रोन है या फिर जिनको रेस्पिरेटरी एलर्जिक इन्फेक्शन का प्रॉब्लम है, अस्थमा है, तो ऐसे डॉग में ये अगर इन्फेक्शन लगता है तो ये बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन कर सकता है। दूसरी चीज़, आपके पास कैनल है या फिर 4-5 डॉग्स आपके घर में अगर है, तो वायरस का शेडिंग कितने दिन होता है, तो ऐसे टाइम में आपको जो भी डॉग उसको कैनल कफ हुआ है इसको आपको सेपरेट करना जरूरी होता है। तो फिर इसका शेडिंग कब कब होता है, तो शेडिंग का जो ड्यूरेशन होता है, इसका ड्यूरेशन होता है 1 वीक से लेकर 3 वीक तक। तो इस टाइम पे जो भी डॉग को कैनल कफ हुआ है उसे आप सेग्रीगेट करके यहाँ पर रख लीजिए।
तीसरी जो चीज़ होती है, क्या आप इसमें घर में होम रेडी दे सकते हैं? यस, डेफिनेटली दे सकते हैं। जैसे मैं आपको बताया कि तुलसी, उसके बाद हनी और जो हमने जिंजर बताया, उसका जो मिक्स करके आप दे सकते हो, वो आप करवाना है। अगर आपके डॉग को सीवियरिटी की तरह से इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा लगा है, तो आपको नियरेस्ट वेट को बिल्कुल कॉन्टैक्ट कीजिए और आपके डॉग की जो भी प्रॉब्लम है सॉल्व कीजिए। सो फ्रेंड, थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये आपको वीडियो कैसी लगी हमें इनबॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपके डॉग की कुछ छोटी से छोटी, बड़े से बड़ी कुछ प्रॉब्लम है, तो हमें इनबॉक्स में कमेंट कीजिए, हम इसका सोल्यूशन देने की आपको पूरी कोशिश करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे नए वीडियो देखने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड।